850 रुपया लग गया इतने 2 कप चाय 1 बिस्कुट। असि देखिए ठंड च कड़ा लकड़ का बन गया होएगा हैं। मौसम बिल्कुल क्लियर है, कोई फोग नहीं है। तो अभी हम पहुंच गए जी अहमदपुर शर्किया। सूरज को कैप्चर करना है, डूबते हुए सूरज को। माशाल्लाह बड़ा जबरदस्त किस्म का बारबेक्यू तैयार किया है। अभी ये कॉफी का जनाब आखिरी सेशन चल रहा है। प्रोग्राम तो बढ़ गया। ये देखें जी 8:18 हो गए हैं। 8 बजे का टाइम तय हुआ था ठोकर न्याज बेग के ऊपर, लेकिन अभी तक कोई खैर खबर नहीं है इन लोगों की, ये कहाँ पहुंचे हैं कहाँ नहीं पहुंचे। सबसे पहले अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आज हमारा सफ़र है जी चोलिस्तान के लिए और 8 बजे का टाइम डिसाइड हुआ था। अभी तक मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूँ जी अपने साथियों का, लेकिन अभी तक उनमें से कोई बंदा नहीं यहाँ तक पहुँचा। रिजवान साहब को ऊबर नहीं मिली जी, आज 30 मिनट उनकी ऊबर वाला लेट आया है। मनीब साहब ने गुलशन रावी से आना है ठोकर न्याज बेग तक, वो नहीं पहुंचे। एक सिर्फ मैं हूं जो टाइम का पाबंद है, जो पूरे 8 बजे का आके यहाँ पे खड़ा हुआ है। चाय के 2 कप भी पी लिए हैं, ठीक है, बिस्कुट भी खा लिया। 850 रुपया दे दिया 2 चाय के कप का। कोई है भाजी जिंदगी गरीब बंदे दी? 850 रुपया उन्हें सुबह सुबह 2 कप चाय पे 1 बिस्कुट का लिया है। माड़ा बंदा की करे, चाय भी नहीं पी सकता। माड़ा बंदा दवे वोट और। चलें जी देखते हैं, अब 8:20-22 हो गए हैं। कब तक आते हैं? जैसे ही आते हैं तो फिर बताते हैं आपको कब आएंगे, कब चलेंगे, कब पहुंचेंगे। दिन छोटे रातें लंबी। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, की हाल है? कोई शर्म किस वजह का वजह तेरी उम्र ओरेंज शूज तेरी उम्र तेरी ओरेंज बूट पाने वाली। ओ भाई दिल होना उत्तो है मारमोड़ दी जैकेट, जेन्युइन है, ब्रांडेड मारमोड़ दी जैकेट, ब्रांडेड है, इंपोर्टेड माल पाया है। शूज भी, जैकेट भी, पैंट भी, थल्ले थल्ले अंडरवियर भी। ओए ओ ते सारा नहीं हैं ला के दिखाओ। मूवी बनती पई बेशर्मो। मैं तो ना यकीन करो इसलिए ट्रैवल नहीं करता। मैं 8 बजे का आगे ते खड़ा हुआ। मेरी बात सुनो, मैसेज में उसने कहा और रिजवान हुन गड्डी लेके निकले हुआ। हेड नहीं मिली, मैंने कहा तू लिखा है? उसने लिखा है। बगैरती दी इंतहा है यार। नहीं बगैर दी की इंतहा उसकी है, मेरी तो सुबह सुबह मेरा 850 रुपया लग गया इतने 2 कप चाय 1 बिस्कुट। 850 अल्लाह दी कसम। तो भाई शादीशुदा हो तो घर से सुबह सुबह नाश्ता मिलता है भाई। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता कर गए हैं। तो शर्म नहीं आई भरा से ले आओ। नहीं ये जो एक कोई ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਕੁਆਰਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਭਰਜਾਈ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਈ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਈ। ये वाला कौन सा ਹੋਰ ਕੀ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਘਰ ਕਰਨ ਜਾਵਾਂ? उधर पुल जोड़ियों पे जाके फिर करेंगे ना। तो फिर तू क्यों कर गया है? वो मेरी मर्जी। तेरी मर्जी। ले जी मनीब भाई आ गए हैं। अभी रिजवान साहब और यासीन 1 घंटे से कलमा चौक के ऊपर वेट कर रहा है। एक उसकी सेहत बेचारे की वैसी, ऊपर से ठंड। अब पता नहीं वो इंसानी हालत में हमारे पास पहुंचता है या लकड़ का हो गया हमारे पास पहुंचता है। ये भी आपको पहुंचता तो आपको मिलाते हैं जी उससे। कोई इंसान ही है। असि देखिए ठंड च कड़ा लकड़ का बन गया होएगा हैं। रिजवान ने कसर कोई नहीं छड़ी यार इंतहाई बेशर्म, इंतहाई बेशर्मी। कितनी बेशर्मी की कीता यार 8 बजे का टाइम था यहाँ पहुंचने का, 40 मिनट हो गए हैं यार। 40 मिनट ही ऊपर शुक्र कर सिर्फ 40 हुए हैं। बेशर्मी की इंतहा है कसम से। चोलिस्तान के लिए आप सब लोगों से दुआ की इल्तमास है, दुआओं में याद रखिएगा। अभी आगे साहिवाल से मियाँ साहब को पिक करना है और नाश्ते में बड़े जबरदस्त स्पॉट पे हमें नाश्ता भी करना है एक जगह से। वो भी आपको आगे चल के बताएंगे कि हमें नाश्ता कहाँ से करना है। का बड़ा ही शुक्र है जी, इस टाइम हम मोटरवे के ऊपर हैं और मौसम बिल्कुल क्लियर है, कोई फोग नहीं है। तो अभी हम इंशाल्लाह साहिवाल पे उतरेंगे, टर्मिनल से नीचे मियाँ अंजुम साहब को पिक करेंगे, हमारे सबसे बुजुर्ग साथी हैं जी वो। उसके बाद फिर हम अपना सफ़र दोबारा शुरू करेंगे चोलिस्तान के लिए। उससे पहले रास्ते में एक ब्रेक लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी हम पहुंच गए साहिवाल और अपने ग्रुप की सबसे मोअज़्ज़ज़ और सबसे पुरानी शख्सियत मियाँ अंजुम साहब को हमने पिक कर लिया। सर आ जाएं। ना इन्होंने चाय पूछी, ना रोटी पूछी, ना पानी पूछा। चलें सर।
सर प्लीज हैव अ सीट, सर प्लीज। ये देख लें जी, आपको यकीन आना चाहिए ना, हमने यहाँ पे चाय पी है, ना पानी पी है, ना कुछ पिया है। इनका कोई कसूर नहीं है जी, ये भी मियाँ साहब की पार्टी च ने खान पीन वाले ही ने, खिलाने वाले नहीं है। अभी हम रुके हैं जी बख्शू मक्खन होटल एंड बारबेक्यू के ऊपर, मियाँ चन्नू के पास ये होटल है। बड़ा मियाँ साहब ने इसकी तारीफ़ की है कि यहाँ पे देसी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हैं, मक्खन शक्खन ये वो। लेकिन हमने नाश्ता किया हुआ है, अभी भूख नहीं है खाने की, तो अभी हम सिर्फ यहाँ पे रुके हैं चाय के लिए। और साथ मियाँ साहब अपने घर से ऑरेंज केक बनवा के लेके आए हैं। खालिस चाटी की लस्सी, देसी वाली, ताज़ा निकला हुआ मक्खन, शक्कर के साथ तंदूरी पराठा और लोशे ही लोशे। क्या बात है। अभी हम ये लोग नाश्ता करके आए हैं, इसलिए इनको फुल नाश्ता, वरना वो थाली बना के देते हैं और उसमें चने, दाल, सब्ज़ी, अचार, शक्कर, मक्खन और लॉट ऑफ थिंग्स, और बहुत ज़बरदस्त कमाल का। ये सब जो केक आप अपने घर से बना के लेके जी वो ऑरेंज केक है। थैंक यू वेरी मच सर, यू आर वेलकम। मैंने तो आप लोग के लिए ऑन रिकॉर्ड कैमरा में हमारी भाभी का भी बहुत बहुत शुक्रिया, जो आपका भी इतना ख्याल करती हैं और उसके साथ हमारा भी इतना ख्याल करती हैं। यू आर ऑलवेज वेलकम। चाय हो गई है जी कंप्लीट, और साथ हमने ऑरेंज का केक खाया जो कि मियाँ साहब अपने घर से लेके आए थे। अब हम दोबारा नहीं कर रहे हैं जी, सफ़र को दोबारा से शुरू कर रहे हैं। बड़ी शदीद किस्म की धूप निकली हुई है यहाँ पे, भाई नीला आसमान है यहाँ पे मियाँ चन्नू में। बल्कि मसनूई बारिश के बाद तो लाहौर का भी मौसम काफ़ी हद तक क्लियर हो गया है। तो अभी दोबारा से अपने सफ़र को कंटिन्यू करते हैं। अब हमारा स्टॉप होगा अहमदपुर शर्किया। अभी जी रास्ते में रुके हैं जाते हुए एक जगह के ऊपर, ये माल्टे नज़र आ गए हैं, तो माल्टे खाने के लिए रुके हैं। यहाँ से माल्टे वगैरह खाते हैं, फिर उसके बाद आगे निकलते हैं। अभी हम पहुँच गए जी अहमदपुर शर्किया। यहाँ से द्रावड़ मेरे ख्याल में 35-36 किलोमीटर है यहाँ से। यहाँ पे हम रुकने हैं कुछ सामान की परचेजिंग करने के लिए, क्योंकि इससे आगे कोई भी बड़ी मार्केट नहीं आएगी। तो यहाँ बाज़ार से हम अपना रात के लिए दूध ले लेंगे, उसके अलावा कोल्ड ड्रिंक्स, केचप, बारबेक्यू के लिए और इस तरह का जो ज़रूरी सामान है वो यहाँ से हम अभी परचेज़ करेंगे। यासीन और मनीब आगे आगे चल रहे हैं। एक दुकान पर रुके थे, शायद उन्हें वहाँ से चीज़ें पसंद नहीं आई, कह रहे हैं शकरकंदी भी लेनी है रात को, ज़रा जब आग शाग लगाएंगे तो उसमें शकरकंदी भी डालेंगे और उसको भी क्या हो सकेंगे तो नहीं जाएगी तो फिर खाएंगे। पंजाबी जनाब, अगर किसी ने पंजाबी समझ आती है तो। ज़्यादातर यहाँ पे होलसेल की दुकानें हैं। अमूमन छोटे शहरों में यही होता है कि यहाँ से लोग अपने गाँव में जिनकी हट्टियाँ होती हैं वो यहाँ से सामान ख़रीद के ले जाते हैं और थोड़े बहुत मार्जिन के ऊपर रख के फिर आगे सेल करते हैं। मनीब और यासीन इस शॉप में आए हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि यहाँ पे उन्हें कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही। टोटल जी ग्रोसरी का बिल बना है यहाँ पे हमारा 2550 रुपये। ओके ओके, ले लो ले लो ले लो। डूबता सूरज और चढ़ता सूरज, ये हमेशा से ही फोटोग्राफर की कमजोरी रहा है। तो इनको जैसे ही सनसेट नज़र आया, इन्होंने ये गाड़ी की एमरजेंसी ब्रेकें लगवा दी हैं और देखें एक उस तरफ भाग गया है, एक सरकार इधर खड़े हैं। ये देखें जी, और एक सरकार वो देखें ग्रे और ब्लू में वो भागी जा रहे हैं जी। उन्होंने टोपी वाला बाबा, उन्होंने टावर के साथ सनसेट लेना है, तब तक बेशक सूरज जो है ना वो इनसे नाराज हो जाए। वाकई जी सनसेट वाकई बहुत प्यारा है। अभी इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाते हैं, चेक करें जी। ये हमारे पंजाब में काफ़ी पॉपुलर खेल है जी, जनूबी पंजाब वाली साइड पे इसको वॉलीबॉल बोलते हैं जी। ये जनाब एक और सनसेट इनको मिल गया है,
और मियाँ साहब हमारे मशहूर फोटोग्राफर हैं, ये देखें जी माशाल्लाह बड़ा इन्होंने लेंस रखा हुआ है और दस्ती इन्होंने गाड़ी रुकवाई है कि जी मैंने सूरज को कैप्चर करना है, डूबते हुए सूरज को। ना सूरज नीचे जा रहा है ना मियाँ साहब बाज आ रहे हैं। ये देखें जी बेसिकली ये सीन था, अभी मैंने फ्रेम में लिया इसको। वो जो बादलों का एक छल्ला सा बन रहा है ना, अभी सिर्फ उसकी तस्वीर लेने के लिए मियाँ साहब ने गाड़ी रुकवाई थी। फिर चले गए तस्वीर खींचने के लिए। और बेसिकली ये जो इसको मैं कोशिश करूँगा किसी तरह से ये जो इन्होंने क्लिक किया है इसको भी इस वीडियो में किसी तरीके से डाल सकूँ, तो आपके लिए वो भी मैं डालूँगा। बेसिकली फ़ोटोग्राफ़ी जो है ना जी बड़े पेशेंस का काम है, इसके लिए बड़ा पेशेंस चाहिए। और फोटोग्राफर्स के लिए ट्रैवल करने के लिए भी आपको बहुत ज़्यादा आप में पेशेंस होना चाहिए, क्योंकि हर मोड़ के ऊपर इनको एक नया व्यू, एक नई चीज़ मिल जाती है जिसके लिए ये गाड़ी रुकवा देते हैं। लेकिन और जो फिर जिनकी शौक़ नहीं होता वो ज़ाहिर बात है थोड़ा सा उसको माइंड करते हैं, लेकिन इनके साथ ट्रैवल करने के लिए भी बहुत ज़्यादा पेशेंस चाहिए आप में। वो देखें एक तो पंजाबी जी कहते ना गुआची गार, वो कुछ भी नहीं कर रहा, वो सिर्फ फोन के उत्ते टाइम मिले, उन्होंने सिर्फ अपनी बेगम को अपडेट कर रहा है कि मैं इत्थे पहुंच गया वहां, कोई मसला मसाइल नहीं है। उन्हें क्या मौके का फायदा चको ते घरदियां नूं अपडेट कर दो। ठीक है यासिन साहब, ठीक है, हाँ दो दो भाभी नूं खबरां दो सारियां। 6:30 बज गए हैं जी शाम के और हम लोग पहुंच गए हैं द्रावड़। और ये रशीद भाई का डेरा है जी, यहाँ पे आज हम स्टे करने वाले हैं। यहाँ रशीद भाई के पास कभी 2007, 8, 9 में जब जीप रैली पे हम आते होते थे तो यहाँ पे हम कैंपिंग किया करते थे। उन्हीं यादों को दोबारा से ज़िंदा करेंगे। ये जी मियाँ साहब के काम चेक करें। मुझसे कहा था कि मेन्यू का फ्रोज़न को लेना है, वो बारबेक्यू। ये इन्होंने माशाल्लाह से इतना फ्रोज़न ले लिया है कि वो अभी तक जो है वो आपने आइस बॉक्स में नहीं रखना था इसको। वो नहीं बताया था कि कितनी डिग्री वाला फ्रोजन जी नेक्स्ट टाइम मैं आपको डिग्री भी बताऊंगा कितने डिग्री फ्रोज़न चाहिए। अब शेख साहब अपने टोटके लगा रहे हैं इसको कि किसी तरीके से ये डीफ्रोस्ट हो जाए और इसका बारबेक्यू तैयार हो जाए। एक पैकेट हमने रशीद भाई के घर पीछे भेजा है कि उसको बड़े चूल्हे के ऊपर आग लगा के और अल्टरनेट ऑप्शन के तौर के ऊपर ये चने आ गए हैं जी। ये हालात आ गए हैं, अब खाने में चने मिलेंगे, घोड़ों की खुराक है ये। मनीब जी कामयाब हो गया और ये चिकन पीस जो हैं ये डीफ्रोस्ट हो गए हैं और कोयले के ऊपर लग गए हैं। वाह जबरदस्त, क्या बात है जी। शेख मुनीब साहब ने ओके हो गया, माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ओके हो गया। पीछे बारबेक्यू तैयार किया है, जो हम लेके आए थे अपने साथ। ये चोलिस्तान डेजर्ट में रोटी के साथ इकट्ठे खा लेते हैं। बॉनफायर और बारबेक्यू नाइट मनाई जा रही है। सेल्फ हेल्प है। ये अभी रशीद भाई वो विंग्स लेके आए हैं, वो बाद में लगाएंगे। अभी पहले हम ये लेग पीसेस से निपट लें। पानी मार के लाए। फरीद साहब मैं टेस्ट करने लगा हूँ, माशाल्लाह बेहतरीन। पास है मुनीब साहब। मुनीब साहब बड़े आला नंबरों से पास। कितने गंदे लोग हैं। माशाल्लाह जी बारबेक्यू काफ़ी मज़े का था। सबसे पहले चिकन सीखें थी, अब विंग्स लग रहे हैं। खा भी लिया माशाल्लाह, नाच भी लिया, फिर दोबारा से खाएंगे। इसी तरह से ही रात तक मौज मस्ती चलती रहेगी। इसके बाद बॉनफायर भी लगाएंगे, हल्का फुल्का चाय शाय भी बन के आ गई है। ये फन मस्ती चलती रहेगी। इसका तमाम तर सेरा जाता है जी रशीद भाई का। हमने बारबेक्यू भी कर लिया, खा भी लिया, उसके बाद हमने डांस वांस भी कर लिया और अब हम इंजॉय कर रहे हैं जी इस टाइम बॉनफायर। और रब की रहमतों का बड़ा शुक्र अदा कर रहे हैं कि हम खुशकिस्मत इंसान हैं कि आज खुले आसमान के नीचे तारों भरी रात के नीचे बैठे हुए हैं। और इसका तमाम तर क्रेडिट जो जाता है वो रशीद भाई को जाता है। अच्छा यार, अभी ना एक अनाउंसमेंट आई है मेजर साहब की तरफ से कि जी, मेजर साहिबा की तरफ से कि कल का
डिनर और गेस्ट हाउस उनकी तरफ से है, तो इस बात के ऊपर प्लीज़ ज़रा क्लैप कर दें सब लोग। थैंक यू मेजर साहबा। रात के 12:30 बज गए हैं जी, और खाने पीने का सारे सेशन कंप्लीट हो गए। अब चाय का भी एक सेशन लग गया है। अभी ये कॉफ़ी का जनाब आखिरी सेशन चल रहा है। प्रोग्राम तो बढ़ गया, ये उबाला है और साथ ही आग भी हमारी बंद हो गई, लेकिन खैर कोयले की धीमी धीमी आंच नीचे है। ये कॉफ़ी का बस आखिरी सेशन है, इसके बाद महफिल को बर्खास्त करेंगे और सोने के लिए लेट जाएंगे। रात के तकरीबन 12:30 बज चुके हुए हैं। और अगेन हमारे शेफ़ जो हैं वो मुनीब साहब ही हैं जी, जिन्होंने बारबेक्यू भी बनाया, चाय भी बना के पिलाई और अब कॉफ़ी भी बना के हमें पिला रहे हैं।